हेलो गूगल, आसपास में किधर शादी हो रही है बताओ तो। जानकर क्या करोगे, पूरी सब्जी बुनिया सब खत्म हो गया। अरे भाई तुमको गोरा होना है? हाँ भाई कैसे? तो सीखो ऐप डाउनलोड करो। इसे मुंह लटका के बैठने से कुछ ठीक नहीं होगा, समझे? थोड़ा खुश रहा करो, जितना खुश रहोगे उतना ही ज्यादा भगवान तुमको खुश रखेंगे। इसी बात पे थोड़ा सा स्माइल कर दो। अरे ओहो, और तेरी थोड़ा सा और। तुम अपने हो इसलिए बता रही हूँ कि खाना खाने के बाद भूख नहीं लगती। बात कुछ समझ ठाठा गबरू जवान दहा तूती बोलदी है जग ते जमाना जानदा सटर रुतबा ही देख वैरी सीना सारदा बाबा बिना ही तलावा जांदा गुड्डी चारदा ठाठा गबरू जवान दहा तूती बोलदी है जग ते जमाना। लोग कहते हैं जिंदगी 4 दिन की है और मैंने रिचार्ज 28 दिन का करवा लिया। बताओ अब मैं क्या करूं? हंसता रहा कर, हंसते हुए बहुत सुअर लगता है तू। अरे साला तुम लोग पागल है क्या? पागल है तुम लोग? कौन है? मान लो भाई तुम गरीब होते। भाई मानना क्या है, मैं गरीब ही हूँ। से जो टूटे कोई सपना। सोच हमेशा ऊंची रखनी चाहिए, इसलिए मैं जब भी सोचता हूँ छत पर बैठकर सोचता हूँ। अरे किस फोटो काढते मन काय का काय करतो ना काय की नाही तू नाच। हेलो गूगल, आसपास में किधर शादी हो रही है बताओ तो। जानकर क्या करोगे, पूरी सब्जी बुनिया सब खत्म हो गया। अरे भाई तुमको गोरा होना है? हाँ भाई कैसे? तो सीखो ऐप डाउनलोड करो। इसे मुंह लटका के बैठने से कुछ ठीक नहीं होगा, समझे? थोड़ा खुश रहा करो, जितना खुश रहोगे उतना ही ज्यादा भगवान तुमको खुश रखेंगे। इसी बात पे थोड़ा सा स्माइल कर दो। अरे ओहो, और तेरी थोड़ा सा और। तुम अपने हो इसलिए बता रही हूँ कि खाना खाने के बाद भूख नहीं लगती। बात कुछ समझ लोग कहते हैं जिंदगी 4 दिन की है और मैंने रिचार्ज 28 दिन का करवा लिया। बताओ अब मैं क्या करूं? हंसता रहा कर, हंसते हुए बहुत सुअर लगता है तू।